Hello everyone, welcome to session. So in this session we're going to do quadratic equation part 1. In quadratic equation, these are the topics that we're going to cover, like what is quadratic equation, how to solve it, nature of the roots, maximum minimum of quadratic equation, and common roots. So let's first understand what is quadratic equation. A quadratic equation, general form of quadratic equation, is ax square plus bx plus c equals to 0, whereas your variable is x. So a quadratic equation is a equation of degree 2. By what it means by degree 2? Degree 2 means like the highest power of variable will be 2. That is degree 2. So here you can see highest power of x, that is a variable, is 2. A is the coefficient of x square, b is the coefficient of x, and c is a constant term. When this is written like this, this is called a quadratic expression. When you write it like this, equate with the fx, this become quadratic function in x. And when you equate this function with 0, whereas a not equal to 0, then this become a quadratic equation. I hope this basic thing, like what is quadratic expression, what is function, and what is equation, this thing is clear. Now let's see how to solve a quadratic equation. Solution equal to roots. How to find the roots of quadratic equation, or how to solve a quadratic equation. So you know, like jitni iski degree hogi utne solutions honge. It means quadratic equation ke kitne roots honge? Do root honge. Ye cheez I hope sabko pata hoga. There are two roots of quadratic equation. So there are two methods, like very famous method. There is factor method to solve the quadratic equation, and other is Sridharacharya formula to solve quadratic equation. Third method that we can devise is based on the finding the sum of the roots and the product of the roots. That we will see later on jab hum sum or product of roots check karenge, theek hai. Now let's see factor method. So factor method, so suppose this equation is given x square minus 5x plus 6 equal to 0. This is a quadratic equation. There will be the two root of this equation. Do solution honge iske. So how we'll figure out with the help of factor method? So first let's compare it with the general quadratic equation. General quadratic equation is ax square plus bx plus c. I will explain, like compare karke main dono ko explain karunga. So how to solve a quadratic equation using factor method? First thing, ac equals to, yahan par dekho kitna hai, 6. Yahan par a aur c, in dono ka multiplication main kar raha hu, a aur c, a is here 1 and c is 6, so ac is 6. Now you have to represent this given minus 5 in the terms of ac. आई होप ये बात समझ में आ रही है. तुम्हें क्या करना है, इसके इसको ऐसे प्रोडक्ट, ऐसे फैक्टर्स में ब्रेक करना है सच डेट इसका सम या डिफरेंस, जो भी कॉम्बिनेशन बनाओ तुम सम डिफरेंस का, वो माइनस फाइव आना चाहिए. मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, ए सी का प्रोडक्ट देखोगे और ए सी के प्रोडक्ट को ऐसे फैक्टराइज करना है इन सच अ वे सच डैट उसका सम या डिफरेंस जो हो वो तुम्हारा इस बी के इक्वेट आए. यहाँ पर इसके बेटर मैं फाइव की जगह बी लिख दूँ. सम या डिफरेंस कोई भी कॉम्बिनेशन बनाओ डेट कम्स इक्वल्स टू बी. अब देखो इसको कैसे सॉल्व करोगे. आई होप बेसिक अंडरस्टैंडिंग यू गॉट क्या हमें करना होगा, कैसे करेंगे. ये देखो यहाँ पर 6 को तुम कैसे ब्रेक कर सकते हो कि उसका सम माइनस फाइव है. 6 को आई कैन ब्रेक माइनस टू इंटू माइनस थ्री, सो माइनस टू माइनस थ्री माइनस फाइव आता है, इज इट अन नॉट. सो एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स माइनस थ्री एक्स प्लस सिक्स इक्वल टू जीरो. आई होप दिस स्टेप इज क्लियर. What I have done, I have break product of this into such factors such that sum of that factor is minus 5. Clear? Now take x as a common, so this become x minus 2. Here take 3 as a common and there comes x minus 2 equals to 0. X minus 2, x minus 3 equals to 0. Now x equal to 2 and x equal to 3. This is the solution of this given quadratic equation. This is the root of quadratic equation. This is the solution of quadratic equation. When you put this value, the solution hoga, the root hoga, wo is equation ko satisfy karega. If you put here 2, this equation will become 0. If you put 3, this equation will become 0. Fine. Now, isko solve karte. 6x square plus 7x plus 2. Isko maine isi liye liya example. Like, tumhe ye explain karne ke liye dono involve hote hain. अगेन इसका प्रोडक्ट लोगे डेट इज 12. 12 को ऐसे ब्रेक करना है कि उसका सम जो हो वो 7 आए. तो 12 को 4 इंटू 3 में ब्रेक कर दे तो 4 प्लस 3 देखो 7 आ जाएगा.
4 प्लस 3 7 आ जाएगा, 6x स्क्वायर प्लस 4x प्लस 3x प्लस 2 इक्वल्स टू 0. नाउ टेक 2x एज अ कॉमन हियर, सो दिस इज 3x प्लस 2 एंड दिस इज प्लस 1 एज अ कॉमन, दैट इज 3x प्लस 2 इक्वल्स टू 0. सो दिस इज 2x प्लस 1 एंड दिस इज 3x प्लस 2 इक्वल्स टू 0. आई होप दिस पार्ट इज क्लियर. सो यहाँ से x का वैल्यू तुम्हारा माइनस हाफ आ जाएगा और x का दूसरा वैल्यू माइनस 2 बाई 3 आ जाएगा. अगेन ये दोनों इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे, दीज आर द रूट्स ऑफ दिस गिवन इक्वेशन. सो यहाँ तक तो चीजें सही हैं. अब प्रॉब्लम ये आता है, दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. ये इक्वेशन देखो, माइनस 7x प्लस 5 इक्वल्स टू 0. नाउ ट्राई टू ब्रेक 5 इंटू सच फैक्टर्स सच डेट कि उसका सम माइनस 7 आ जाए. तो इट इज डिफिकल्ट टू थिंक ऑफ, है ना. तो ये प्रॉब्लम आएगा अगर रूट तुम्हारे इंटीजर हैं या सिंपल इक्वेशन है, देन यू कैन फिगर आउट दिस वे. बट हमेशा तो ऐसा होगा नहीं. अगर रूट इरेशनल है देन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू थिंक ऑफ, है ना. अगर रूट तुम्हारे नॉन इंटीजर है तब भी प्रॉब्लम होगा सोचने में. सो टू सॉल्व दिस टाइप ऑफ इक्वेशन वी हैव श्रीधराचार्य फॉर्मूला, दैट इज दिस वन. दिस इज द फॉर्मूला. दिस फॉर्मूला अगेन इट्स वेरी सिंपल टू डिराइव. आई एम गिविंग यू हिंट एंड यू हैव टू ड्राइव ऑन योर ओन. आई एम गिविंग यू जस्ट हिंट टू ड्राइव दिस फॉर्मूला. सो दिस इज गिवन. सो वॉट यू विल टेक ए एज अ कॉमन, एक्स स्क्वायर प्लस बी अपॉन ए, एक्स प्लस थ्री अपॉन ए. इसके बाद तुम्हें क्या करना है, आफ्टर डैट यू हैव टू मेक इन साइड, यहाँ पर एक इक्वेशन बनानी है. यहाँ पर तुम्हें एक इक्वेशन बनानी है जो एक्स प्लस ऐसा होल स्क्वायर बन जाए, ठीक है. और इक्वल टू में ये इधर आ जाएगा, यहाँ से तुम्हारा एक्स का रूट निकल आएगा. यू विल गेट दिस थिंग. आई होप यू हैव गॉट द हिंट. ट्राई करना खुद से. अगर नहीं ट्राई कर पाते तो गूगल करके चेक कर लेना कि डिराइव कैसे होता है फॉर्मूला, ठीक है. फॉर्मूला एनीवे तुम्हें याद रखना है, माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2. आगे हम इस पे काफी डिस्कशन करेंगे व्हेन वी विल डिस्कस नेचर ऑफ रूट. दिस इज कॉल्ड द डिस्क्रिमिनेंट और सम टाइम इट इज आल्सो कॉल्ड आई थिंक डिटरमिनेंट, बट डिस्क्रिमिनेंट विल कॉल्ड बी स्क्वायर माइनस 4ac. आई थिंक किसी किसी बुक में तुम्हें डिटरमिनेंट मिलेगा, डी को डिटरमिनेंट बोलेंगे, किसी किसी बुक में डिस्क्रिमिनेंट मेंशन है. आई वुड से डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है. डी इक्वल टू बी स्क्वायर माइनस ac, दिस इज डिस्क्रिमिनेंट. इसको आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे, अभी के लिए फोकस करो इस फॉर्मूले पर. सो हेयर यू कैन सी देर आर टू रूट्स, एक है माइनस बी प्लस और दूसरी है माइनस में. लाइक वन रूट इज माइनस बी प्लस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a, दूसरा रूट है तुम्हारा माइनस बी माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a. नाउ सॉल्व दिस इक्वेशन. अब इस इक्वेशन को अगर सॉल्व करें, माइनस बी डेट इज माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तुम्हारा, प्लस माइनस बी स्क्वायर डेट इज 7 का स्क्वायर डेट इज 49 माइनस 4ac. अगर मैं कोई कैलकुलेशन मिस्टेक करूं तो मुझे कमेंट में बता देना ताकि कोई दूसरा देखे तो उसको क्लियर हो जाए, ठीक है. तो 7 प्लस माइनस डेट इज 19 कितना आएगा, 29 आएगा, है ना, 29 अपॉन. तो ये सॉल्यूशन हो गया, एक रूट उसका हो गया 7 प्लस. अब देखो ये सोचना काफी डिफिकल्ट है इसका, लाइक इसको 5 को ऐसे फॉर्म में रिप्रेजेंट करना, इट्स डिफिकल्ट टू डू. सो दैट्स व्हाई इन दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन श्रीधराचार्य मेथड विल बी यूजफुल, है ना. तो लाइक सिंपल तुम्हें क्या करना है, फर्स्ट एफर्ट में ट्राई करना है इसको ब्रेक करने का. अगर ब्रेक होता है तो ठीक है, अदरवाइज अप्लाई द फॉर्मूला. नाउ लेट्स सी व्हाट इज द सम एंड डिफरेंस एंड प्रोडक्ट ऑफ गिवन रूट्स. अच्छा अगर तुम बुक्स में देखोगे तो सम और प्रोडक्ट तुम्हें बताया होगा, डिफरेंस कहीं पर नहीं बताया होगा. आई एम टेलिंग यू हियर डिफरेंस आल्सो, दैट इज आल्सो हेल्पफुल. सो फर्स्ट लेट्स राइट इक्वेशन. दिस इज योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी. दिस इज अ जनरल फॉर्म ऑफ इक्वेशन. अच्छा इक्वेशन को एक और फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं. इक्वेशन को यू कैन राइट ऑल्सो लाइक दिस, एक्स माइनस अल्फा एक्स माइनस बीटा. आगे लाइक भी हम इस पर बात करेंगे. एक तो ऐसे लिख सकते हो, दूसरा एक्स स्क्वायर माइनस सम ऑफ रूट प्लस प्रोडक्ट ऑफ रूट. दीज आर द टू वे वी विल सी हाउ टू फॉर्म अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, वहां पर हम इसको देखेंगे, ठीक है. अच्छा अब अगर ये दिया हुआ है, अगर ये दिया हुआ है तो सम ऑफ रूट, लेट्स से अल्फा बीटा आर द रूट ऑफ दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन. अल्फा बीटा आर द रूट ऑफ दिस गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो सम ऑफ रूट विल बी माइनस बी अपॉन ए.
सम ऑफ रूट विल बी माइनस बी अपॉन ए. अगर इस इक्वेशन से कंपेयर करोगे देखोगे तुम्हें यही चीज मिल रही है. ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ रूट विल बी सी अपॉन ए. अगेन इससे कंपेयर करोगे तो वैल्यू सी अपॉन ए आएगी. नाउ डिफरेंस ऑफ रूट विल बी बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन, ये भी याद रखना. रिमेंबर दिस थिंग, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू. आई होप दिस थिंग इज क्लियर. जस्ट अ मिनट, नॉट टू, टू नहीं होगा, ये ए होगा, सॉरी ये टू नहीं, ये ए होगा. बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन ए. सो दिस द सम ऑफ रूट, दिस द प्रोडक्ट ऑफ द रूट, दिस इज द डिफरेंस ऑफ द रूट. आई वुड रिक्वेस्ट यू गाइज टू लाइक रिमेंबर दिस ऑल्सो. लाइक जनरली तुम लोगों को ये तो पता होगा, बट यू गाइज डोंट, आई थिंक वेरी फ्यू ऑफ मे नो दिस थिंग. इसको भी याद रखना, कैलकुलेशन तुम्हारे ये आसान कर देगा क्वेश्चन को सॉल्व करना. ठीक है, ओके. फाइंड एम इफ द रूट्स ऑफ द गिवन इक्वेशन आर अल्फा एंड वन बाई अल्फा. तो यहां पर ये इक्वेशन है, हमें m की वैल्यू निकालनी है और रूट तुम्हें दिए अल्फा और वन बाई अल्फा. ठीक है, तो अभी व्हाट वी हैव लर्न, वी हैव लर्न सम ऑफ द रूट्स, प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स एंड डिफरेंस ऑफ द रूट्स. तो अगर देखो यहां पर प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होगा, वन होगा. और अगर हम फॉर्मूला निकाले, अपना फॉर्मूला क्या था, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का अल्फा बीटा इक्वल्स टू सी अपॉन ए, दैट इज सी अपॉन ए. सो प्रोडक्ट ऑफ रूट हेयर इज एम माइनस वन, दिस इज द प्रोडक्ट ऑफ द रूट, दैट इज एम माइनस वन. एम माइनस वन इक्वल्स टू वन, एम इक्वल्स टू टू. एम का वैल्यू टू आ जाएगा. आई होप दिस इज क्लियर. आई हैव जस्ट यूज द फॉर्मूला फॉर द लाइक प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स. ठीक है, now p and q are the root of the equation. So this is given equation x square minus 20x plus 120 equals to 0, and you need to find like agar p q root hai to iska sum, iska only difference. So dekho isko solve karne ke do tarike hain. Ek to tarika hai ki like root nikal lo, p aur q ki value nikal lo aur put karke solve kar lo. To wo jab work karega, jab tumhara equation simple hai, root nikalna aasan hai. Like yahan par dekho root nikalna aasan hai. Agar main iske root nikalu to dekho 12 इंटू 10 है ना, इसके रूट निकालना आसान है. तो इसमें बेटर अप्रोच यही है कि इसके रूट निकालो और पी क्यू की वैल्यू जस्ट पुट कर दो, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा. एक्स एक्स माइनस 10 माइनस 12 एक्स माइनस 10, दैट इज एक्स माइनस 12 एक्स माइनस 10, दैट इज एक्स का वैल्यू तुम्हारा 12 और 10 आ गया. इसका मतलब पी का वैल्यू 12 और क्यू का वैल्यू 10, या फिर किसी का भी वैल्यू 10 और 12 हो जाएगा, है ना. Q का भी 12 हो सकता है और P का भी 10 हो सकता है. अब यहां पर वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा. दिस इज अ वन वे. बट सम टाइम अगर सपोज तुम्हारा इक्वेशन सॉल्व ना हो रही है ना, यू आर नॉट एबल टू सॉल्व द इक्वेशन, इक्वेशन सॉल्व करना डिफिकल्ट है, तब बेटर अप्रोच क्या है, देन इट्स नॉट लाइक, देन ये कन्वीनियंट नहीं है कि तुम लाइक श्रीधराचार्य फॉर्मूला निकाल के लगा के पी की वैल्यू निकाल के फिर पुट करो. बेटर अप्रोच तब देखो क्या, दूसरा अप्रोच मैं तुम्हें बता रहा हूँ, दिस इज द वन अप्रोच, जब सिंपल से तुम्हारा रूट्स आ जाता है. दूसरा तरीका, जब तुम्हें रूट नहीं निकलते तब क्या करना है, एक्स स्क्वायर माइनस 20x प्लस 120 इक्वल्स टू 0. अगर इस क्वेश्चन को हम देखें, सो दिस इज पी क्यू, पी प्लस क्यू, इज इट आर नॉट. तो यहां पर देखो क्या हमें इंडिविजुअली पी और क्यू की वैल्यू निकालने की जरूरत है, नहीं. सम ऑफ द रूट क्या है, सम ऑफ द रूट पी प्लस क्यू इक्वल्स टू माइनस बी अपॉन ए, दैट इज 22. प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या है, 122. जस्ट वैल्यू पुट करो, 22 अपॉन 120 आंसर आ जाएगा. यू डोंट नीड टू फाइंड द वैल्यू ऑफ द रूट. सिमिलरली ये देखो डिफरेंस ऑफ रूट पूछा है, डिफरेंस ऑफ रूट तुम्हें डायरेक्टली फॉर्मूला पता है, डायरेक्टली फॉर्मूला पता है डिफरेंस ऑफ, जस्ट डिफरेंस ऑफ रूट का डायरेक्टली फॉर्मूला पता है, दैट इज पी माइनस क्यू बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन ए. तो बी तुम्हारा ये है, फोर ए सी वैल्यू पुट करो आ जाएगा. यहां पर ये तुम्हें लग सकता है कॉम्प्लिकेट है, यहां पर अगेन मैं तुम्हें बोल रहा हूँ, यहां पर रूट निकाल के सॉल्व करना आसान है, बट क्वेश्चन में ऐसा हो सकता है रूट निकालना कॉम्प्लिकेट है, देन दिस इज द अप्रोच दैट यू विल यूज. इसकी बात करो अगर पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर, इसको कैसे निकालोगे, अगेन रूट पता है तो आसान है, रूट नहीं पता है तब क्या करोगे, पी प्लस क्यू स्क्वायर, ये फॉर्मूला सबको पता होगा, यू पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर प्लस टू पी क्यू हो जाएगा. नाउ
हमें क्या निकालना है, पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर, पी स्क्वायर प्लस क्यू स्क्वायर इक्वल्स टू पी प्लस क्यू का होल स्क्वायर माइनस टू पी एक्स हो जाएगा। अब देखो सम ऑफ रूट हमें कितना पता है 22, प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना पता है 120, जस्ट पुट द वैल्यू यू गेट द आंसर, इज इट आर नॉट। सो दिस इज 484 माइनस 240, 244 विल द आंसर। सो दीज आर द टू वेज इन विच यू कैन सॉल्व द क्वेश्चन डिपेंडिंग ऑन वट टाइप ऑफ क्वेश्चन इज गिवन, डिपेंडिंग ऑन वट योर कैलकुलेशन विल बी। अगर रूट निकालना आसान है, सिंपली रूट निकाल रहे हो, तो रूट निकाल के देन वैल्यू पुट कर दो। अगर रूट निकालना डिफिकल्ट है, देन यूज सम ऑफ रूट, प्रोडक्ट ऑफ रूट एंड डिफरेंस ऑफ रूट, दीज फॉर्मूलास। इससे क्या हो रहा है, ये तुम्हें बुक में नहीं मिलेगा, ये जो फॉर्मूला मैंने बताया तुम्हें बुक में नहीं मिलेगा, बट इस फॉर्मूला से हमारा एक टाइम सेव हो जा रहा है। कैसे टाइम सेव हो जा रहा है, देखो हमें p प्लस क्यू पता होता है, और अगर हमें सॉल्व और p q पता है, वी नो दिस थिंग, इसका वैल्यू सपोज कुछ है एक्सा, इसका वैल्यू कुछ है, एंड तुम्हें निकालना हो p और q की वैल्यू, तो उसके लिए तुम्हें p माइनस q चाहिए होगा ना, p माइनस q मिलेगा व्हेन दीज टू इक्वेशन तुम सॉल्व करोगे, सॉल्यूशन मिलेगा तुम्हें। तो p माइनस q निकालने के लिए क्या होता है फॉर्मूला, दैट इज रूट p प्लस q स्क्वायर माइनस 4pq आई थिंक है ना, माइनस 4pq, दिस इज द फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूले से बच जाओगे, जब डायरेक्टली तुम ये लिख लोगे, ये तुम्हें पता है, डायरेक्ट यू विल राइट दिस एंड यू विल सॉल्व, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ द रूट्स। ओके, हाउ टू फॉर्म क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जो अभी मैं बता रहा था तुम्हें, हाउ टू फॉर्म अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो लाइक दो तरीके बेसिक से है लिखने के क्वाड्रेटिक इक्वेशन को। एक तो है एक्स माइनस अल्फा, इफ अल्फा बीटा आर द रूट ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, देन यू कैन डायरेक्टली फ्रेम इक्वेशन इन दिस वे। अगर तुम्हें रूट पता है और इक्वेशन निकालना हो, सो दिस इज योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अदर वे एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा प्लस बीटा सम ऑफ द रूट्स इनटू प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स। सो दीज आर द टू वेज इन विच यू कैन फॉर्म द योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ओके, तो ये पूछा फाइंड द क्वाड्रेटिक इक्वेशन हूज रूट्स आर। सो क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक तो ऐसे हो जाएगा, अगर इसको ओपन कर लो तो कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस 11x प्लस 13, ये हो जाएगा तुम्हारा इक्वेशन। अगर मैं दूसरा वाला फॉर्मूला यूज करूँ, माइनस सम ऑफ द रूट्स दैट इज 11, प्रोडक्ट ऑफ द रूट दैट इज 13, एनी वे यू कैन राइट दिस इक्वेशन। तो दिस इज द क्वाड्रेटिक इक्वेशन हूज रूट्स आर 5 and 6। इफ द रूट ऑफ द इक्वेशन आर टू सक्सेसिव ऑड नेचुरल नंबर्स, फाइंड द वैल्यू ऑफ पी, सक्सेसिव ऑड नेचुरल नंबर। सो लेट्स से अगर एक रूट तुम्हारा लेट से अल्फा है, तो दूसरा अल्फा प्लस टू होगा, टू का गैप होगा क्वाड्रेटिक है, और ये एक ऑड नंबर होगा, टू का गैप है बिकॉज एक ऑड नंबर है, दोनों टू सक्सेसिव ऑड नंबर है ना, टू सक्सेसिव ऑड नेचुरल नंबर है, तो टू का गैप होगा रूट में, और ये एक ऑड नंबर होगा, अल्फा इज अ ऑड नंबर, ये बात याद रखना है। अब देखो सम ऑफ रूट अल्फा प्लस टू इक्वल्स टू माइनस पी, प्रोडक्ट ऑफ रूट अल्फा प्लस अल्फा टू दैट इज 3, और नेचुरल नंबर है, तो इसको कैसे ब्रेक कर सकते हो, 1 into 3, या फिर अगेन ये क्वाड्रेटिक बनेगा, इसको सॉल्व करो, बट ऐसे तुम देखो इसको अगर ब्रेक करोगे 1 और 3 आएगा, तो मतलब इसका वैल्यू 1 हो सकता है, इसका वैल्यू 1 होगा, इसका वैल्यू 1 होगा, तो 3 आ जाएगा, तो इट मीन्स अल्फा का वैल्यू 1 है, अल्फा का वैल्यू अगर 1 है तो पी का वैल्यू माइनस 4 हो जाएगा, पी का वैल्यू इक्वल्स टू माइनस 4। आई होप दिस थिंग इज क्लियर। मैंने क्या किया, रूट अल्फा और अल्फा प्लस 2 ले लिया, एंड देन सम ऑफ द रूट, प्रोडक्ट ऑफ द रूट यूज किया, इससे अल्फा की वैल्यू निकल आई और उससे हमारा पी का वैल्यू निकला। नाउ लेट्स सी नेचर ऑफ रूट्स, दिस इज अ इंपॉर्टेंट थिंग, लेट्स सी द नेचर ऑफ रूट्स। सो नेचर ऑफ रूट मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया था, दिस इज डिस्क्रिमिनेंट बी स्क्वायर माइनस 4ac, इस पर डिपेंड करेगा तुम्हारा रूट कैसे होंगे, रूट रियल होंगे, कॉम्प्लेक्स होंगे, रेशनल होंगे, इररेशनल होंगे, दैट विल डिपेंड ऑन बी स्क्वायर माइनस 4ac। सो दिस इज योर क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी, वेयर ए बी सी आर रियल नंबर्स, फर्स्ट थिंग दीज शुड बी रियल नंबर्स है ना, ए बी सी जो कोफिशियंट है तुम्हारे रियल नंबर्स होने चाहिए, तो डिस्क्रिमिनेंट तुम्हारा ये हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस 4ac। अब केस वन देखते हैं, वेयर ए बी सी आर अ रेशनल नंबर, केस वन है जहां पर तुम्हारा जो ए बी सी है वो एक रेशनल नंबर है। आई होप रेशनल इररेशनल ये सब सबको क्लियर है, नंबर्स का क्लासिफिकेशन क्लास सबको याद आना चाहिए। ओके, जो चार्ट बनवाया था मैंने, नाउ डी का वैल्यू जब जीरो होगा, अब एक बात हम समझते हैं, रूट को भी मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ सीधा चार फॉर्मूला से,
माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए, ये तुम्हारा रूट था। अब अगर तुम ऐसे सोचो, इसका वैल्यू अगर जीरो हो जाएगा, इस पोर्शन का वैल्यू अगर जीरो हो जाएगा, तो एक ही रूट बचेगा, डेट इज अल्फा माइनस बी अपॉन टू ए, है ना। तो रूट्स आर रियल एंड इक्वल, रूट्स आर रियल एंड इक्वल व्हेन योर डी इक्वल टू जीरो, जब ये जीरो, तो ऑटोमेटिक समझ में आएगा, कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, दिस यू कैन अंडरस्टैंड ऑन योर ओन अगर तुम्हें फॉर्मूला पता है। दूसरा देखो, इफ डी इज लेस देन जीरो रूट्स आर कॉम्प्लेक्स, अगर डी लेस देन जीरो है तो इसका मतलब क्या है, जो ब्रैकेट के अंदर वैल्यू है वो निगेटिव आएगी, लाइक माइनस टू आएगा फॉर एग्जाम्पल अपॉन टू ए। अगर ये माइनस टू आएगा, अगर ये माइनस टू आएगा तो यहाँ पर इस माइनस टू मतलब ये इमेजिनरी हो जाएगा, तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाएगा। अच्छा एक और चीज कर लो, कॉम्प्लेक्स एंड कॉन्जुगेट, कॉम्प्लेक्स एंड कॉन्जुगेट, इसका मतलब भी मैं समझा रहा हूँ, कॉम्प्लेक्स एंड कॉन्जुगेट इसे ऐड कर लो, कॉम्प्लेक्स एंड कॉन्जुगेट, ठीक है, कॉम्प्लेक्स एंड कॉन्जुगेट। तो यहां पर देखो क्या होगा, लाइक ये तुम्हारा हमने क्या पुट किया था, ये लेस देन जीरो आ गया, तो मतलब अगर रूट तुम्हारा ऐसा आ रहा है अल्फा माइनस बी प्लस माइनस माइनस रूट टू फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब ये माइनस रूट टू है, तो माइनस रूट टू तुम्हें अगर पता हो, माइनस वन क्या होता है, आई होता है, डेट इज इमेजिनरी, सो दिस विल बी माइनस बी प्लस माइनस टू रूट आई बाय टू। तो इसका देखो एक सॉल्यूशन ये हो गया, ये कॉम्प्लेक्स सॉल्यूशन है, और इसका दूसरा कॉन्जुगेट सॉल्यूशन ये हो गया, दिस इज कॉन्जुगेट, इसका एक कॉन्जुगेट पेयर बोलते हैं इसे, कॉन्जुगेट पेयर। कॉन्जुगेट पेयर क्या होते हैं, सपोज ए प्लस आई बी है, तो इसका कॉन्जुगेट पेयर जो होगा डेट विल बी ए माइनस आई बी, ठीक है, अभी के लिए जस्ट इतना ही समझो। कॉन्जुगेट पेयर अगर ये प्लस ए बी है, अगर ये माइनस में, तो इसका ये दोनों आपस में कॉन्जुगेट पेयर है, सिंपल। तो देखो ये दोनों कॉन्जुगेट पेयर है आपस में, ठीक। सो आई होप दिस थिंग इज क्लियर। कॉम्प्लेक्स होगा बिकॉज रूट के अंदर निगेटिव आ जाएगा, डेट विल क्रिएट अ इमेजिनरी, है ना, वो आई क्रिएट कर देगा, आयोटा बोलते हैं इसको, ओके। अब देखते हैं थर्ड, व्हेन डी इज ग्रेटर देन जीरो, तो अगेन लेट मी जस्ट राइट इट, माइनस बी अल्फा है हमारा ये, प्लस माइनस अल्फा बीटा, बेसिकली दोनों रूट है ना, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए। नाउ हियर व्हेन दिस थिंग इज ग्रेटर देन जीरो, व्हेन दिस थिंग इज ग्रेटर देन जीरो, डी इज ग्रेटर देन जीरो, व्हाट विल हैपन, फर्स्ट थिंग डी इक्वल्स टू के स्क्वायर, एक चीज लगती है कि परफेक्ट स्क्वायर हो, लाइक ये ऐसा हो सकता है माइनस बी प्लस माइनस नाइन आ जाए अंदर अपॉन टू ए, जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है, जीरो होगा तो ये वापस से ये केस हो जाएगा, जीरो होगा तो वापस से ये केस हो जाएगा, हो सकता है परफेक्ट स्क्वायर हो, तो अगर ये परफेक्ट स्क्वायर है तो प्लस माइनस थ्री अपॉन टू ए आ जाएगा, तो रूट सर रेशनल, रेशनल रूट आएंगे, है ना, रेशनल रूट आएंगे और अनइक्वल होंगे, बिकॉज अगर ये टू माइनस टू प्लस थ्री, अगर बी को हम टू ले लें और ए को वन ले लें, अगर ये आएगा दूसरा रूट क्या होगा, माइनस टू माइनस थ्री अपॉन टू, तो ये माइनस फाइव बाई टू आएगा और ये वन बाई टू आएगा, सो देयर विल बी रूट्स आर रेशनल एंड अनइक्वल। अब लास्ट केस देखो, अगर डी का वैल्यू परफेक्ट स्क्वायर ना, डी का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो बट डी का वैल्यू परफेक्ट स्क्वायर ना, डी का वैल्यू इज ग्रेटर देन जीरो बट नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर, देन व्हाट विल हैपन, रूट्स आर इरेशनल एंड कॉन्जुगेट। यहाँ पर लाइक मैं ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू ऐसा लेके कर ले रहा हूँ, ठीक है, सी की वैल्यू वन, जस्ट तुम्हें एग्जाम्पल दिखाने के लिए। अच्छा ये वैल्यूज भी रहने, तो जस्ट मैं ऐसे रैंडम वैल्यूज ले लूंगा, ठीक है, इसका कोई सॉल्यूशन से कोई एग्जैक्ट लेना देना नहीं है, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग यू। तो लाइक अगर सपोज कुछ ऐसा नंबर आता है माइनस टू प्लस माइनस, इसके अंदर लेट्स से सेवन आ जाते हैं, सेवन एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ए को मैंने यहाँ पर वन अज्यूम कर लिया, बट ए वन अज्यूम करोगे तो हो सकता है यहाँ पर सेवन ना है, तो उसमें मत जाओ, जस्ट मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल नंबर में दिखा रहा हूँ, ठीक है, सपोज ये कुछ आ जाता है तो ये तो बाहर आएगा नहीं, है ना, दिस विल नॉट कम आउटसाइड, तो ये देखो इरेशनल नंबर मिलेगा हमें सॉल्यूशन, और कॉन्जुगेट मिलेगा। अब इरेशनल में कॉन्जुगेट क्या होते हैं, सपोज ए प्लस लाइक थ्री प्लस रूट टू है, तो इसका कॉन्जुगेट पेयर क्या होगा, थ्री माइनस रूट टू, ठीक है, माइनस जैसे उसमें था सेम ए प्लस आई बी था, तो ए माइनस आई बी था, यहाँ पर आई की जगह इरेशनल नंबर है, सो दिस थिंग इज क्लियर। यही एरिया है, यही एक पार्ट है जहां पर मिस्टेक होता है क्वेश्चन सॉल्व करने में, दिस इज द
पॉइंट वेयर यू कमिट द मिस्टेक्स. देखो क्या, अब देखते हैं सेकेंड केस. दिस वॉज द फर्स्ट केस. फर्स्ट केस आई होप एवरीथिंग इज क्लियर. रूट्स वर रियल, कोफिशियंट्स वर रियल एंड रेशनल. कोफिशियंट वर रियल एंड रेशनल, तो ये तीन सॉल्यूशन आ रहे थे और मैंने एक्सप्लेन भी किया तुम्हें कैसे ये आ रहे थे, क्यों हो रहा था ऐसा, डी की वैल्यू पर डिपेंड कर रहे थे. अब देखो तीसरा केस जहां पर कोई एक कोफिशियंट रियल तो है बट इरेशनल है, लाइक अगर कुछ ऐसा दिया हुआ है, अगर कुछ ऐसा दिया हुआ, तो यहां पर देखो ये इरेशनल है, ए की वैल्यू इरेशनल, एट लीस्ट वन ऑफ एबीसी इज इरेशनल. डिस्कस करते हैं जो लास्ट वाले केस की मैं बात करूं जहां पर मिस्टेक होती है ना, लास्ट वाला केस. डी नॉट इक्वल टू के स्क्वायर. डी इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. के यहां पर कुछ नहीं है, के का मतलब है सिर्फ ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है. डी इज नॉट अ परफेक्ट स्क्वायर. डी ग्रेटर देन जीरो है, ऑब्वियस सी बात है. रूट्स आर इरेशनल बट नॉट नेसेसरली कॉन्जुगेट. यहां पर रूट तुम्हारे इरेशनल तो होंगे बट कॉन्जुगेट होंगे, दिस इज नॉट नेसेसरी. हम गलती क्या करते हैं जनरली, वी लर्न दिस थिंग दैट अगर एक रूट तुम्हारा, तुम्हें लाइक आई होप यू गाइस माइट हैव सीन दिस थिंग, कि अगर एक रूट ये है तो दूसरा रूट बहुत बार हम अज्यूम कर लेते ये होगा, बट दिस विल बी ओनली व्हेन रूट्स आर लाइक कोफिशियंट्स आर रियल एंड रेशनल. दिस विल हैपन ओनली व्हेन कोफिशियंट आर रियल एंड रेशनल. अगर कोई भी एक कोफिशियंट इरेशनल होगा देन दिस विल नॉट हैपन, देन दिस विल नॉट हैपन. देन हो सकता है ये रूट तुम्हारा, देन मे बी ये कॉन्जुगेट पेयर हो, मे बी कॉन्जुगेट पेयर हो सकता है, बट नेसेसरली नहीं है. जरूरी नहीं है कि लाइक अगर एक रूट ये है तो ऑटोमेटिक दूसरा रूट ये हो जाएगा. अगर तुम्हारे ये रियल और रेशनल हैं सारे कोफिशिएंट, तो अगर एक रूट क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये है तो दूसरा रूट ऑटोमेटिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ये हो जाएगा, बट अगर इरेशनल है देन यू कैन नॉट से. आई होप ये चीज समझ में. अगर तुम्हारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके कोफिशिएंट जो है एबीसी आर रियल एंड रेशनल, ये वाला केस रियल एंड रेशनल, तो अगर उसका एक रूट तुम्हें ए प्लस रूट बी दिया हुआ है तो दूसरा रूट उसका ऑटोमेटिक ए माइनस रूट बी हो जाएगा, उसका कॉन्जुगेट पेयर. बट अगर उसमें से अगर उनके कोफिशिएंट जो हैं वो रेशनल नहीं है, एक भी कोफिशिएंट अगर इरेशनल हो जाता है, देन यू कैन नॉट से दिस थिंग मे आर मे नॉट. उसका हो सकता है कॉन्जुगेट हो बट जरूरी नहीं है कॉन्जुगेट हो. देन यू आर नॉट श्योर कि अगर एक रूट ये है तो दूसरा रूट ये होगा, यू कैन नॉट से दिस थिंग. एंड ऑल्सो मे बी वन रूट इज इरेशनल एंड अदर रूट रेशनल. ऐसा भी हो सकता है कि एक रूट इरेशनल हो और दूसरा रूट रेशनल हो. कोई जरूरी नहीं कि दूसरा रूट भी इरेशनल हो सकता है एक रूट रेशनल हो और दूसरा रूट इरेशनल हो. कॉन्जुगेट नहीं होगा ये तो लाइक कॉन्जुगेट होगा ये कोई जरूरी नहीं है. उसके साथ साथ ये भी हो सकता है कि एक रूट इरेशनल हो और दूसरा रूट रेशनल हो. आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट हियर जहां पर गलतियां होती हैं. हम ये अज्यूम करके चलते हैं. ये तब कभी अज्यूम करोगे जब ये मेंशन होगा कि रूट्स आर रियल एंड कोफिशिएंट्स आर रियल एंड रेशनल. अगर इरेशनल होगा देन यू कैन नॉट से दिस थिंग. देन ये सिचुएशन अराइज होती है, हो सकता है रूट्स रेशनल इरेशनल हो और कॉन्जुगेट पेयर ना हो. हो सकता है एक रूट इरेशनल हो और एक रूट रेशनल हो. दोनों के एग्जाम्पल मैं तुम्हें यहां पर दिखा देता हूं. दिस इज द एग्जाम्पल. ठीक है, इस पे अभी बात करते हैं. इसका देखो अगर ये है तो इसका रूट निकालो x इक्वल टू 8 प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a. 8 प्लस डेट इज 44 अपॉन 2. तो देखो आगे कॉन्जुगेट आगे इसके सारे देखो ये रियल एंड रेशनल है. इसके जो कोफिशियंट और कॉन्स्टेंट टर्म है एबीसी डेट इज रियल एंड रेशनल. तो इसका एक रूट देखो 8 प्लस रूट 44 बाई 2 है, दूसरा रूट. तो रूट्स आर यू कैन से हियर लाइक कॉन्जुगेट इरेशनल एंड कॉन्जुगेट बिकॉज डी तुम्हारा जो है डेट इज ग्रेटर देन जीरो एंड डी नॉट इक्वल टू के स्क्वायर. तो रूट्स आर इरेशनल एंड कॉन्जुगेट. अब ये देखें ये जो मैं एग्जाम्पल की बात कर रहा हूं इसमें देखो वी कैन नॉट से कि रूट तुम्हारे कॉन्जुगेट पेयर में होंगे या नहीं होंगे. तो अगर इसके रूट फाइंड करें हम एक्स इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac अपॉन 2a. तो दिस इज 5 प्लस माइनस 25 माइनस 12 डेट इज 13
प्लस फोर रूट थ्री। तो अगर इसके हम रूट्स निकालें तो इसको क्वाड्रेटिक के बाहर निकालना होगा हमें, सो डेट विल बी, ये मैंने तुम्हें सिखाया साइड्स में है ना, इसका स्क्वायर रूट कैसे निकालोगे साइड्स में तुमने सीख रखा है, डेट विल बी टू इंटू टू रूट थ्री, ये ट्वेल्व आ जाएगा वन, सो दिस इज टू रूट थ्री प्लस वन, इसको स्क्वायर करो फोर वन ट्वेल्व फोर टू, ठीक। तो ये बेसिकली दिस इज प्लस माइनस टू रूट थ्री प्लस वन बाई टू। तो यहाँ पर देखो रूट्स क्या आ रहे हैं तुम्हारे, रूट्स आर इरेशनल बट नॉट इन कॉन्जुगेट पेयर, बट नॉट इन कॉन्जुगेट पेयर हो सकते थे, इट्स नॉट, अगेन ये जरूरी नहीं है कि कॉन्जुगेट पेयर नहीं होंगे, ये भी नेसेसरी नहीं है, मे और मे नॉट भी ये सिचुएशन है। तो प्लस लेते एक बार तो रूट थ्री प्लस वन बाई टू, तो दैट इज थ्री प्लस रूट थ्री आ गया एक रूट, दूसरा रूट फाइव माइनस माइनस बाई टू, तो दैट इज फोर, दैट इज टू माइनस रूट थ्री, दीज आर द टू रूट्स, ये देख सकते हो उसके दो रूट्स हैं, एंड बोथ आर नॉट कॉन्जुगेट पेयर नहीं है, रूट्स आर इरेशनल बट नॉट कॉन्जुगेट पेयर, अगेन कॉन्जुगेट पेयर हो भी सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर ऐसा एग्जाम्पल ही लिया है जिसके कॉन्जुगेट नहीं है, जस्ट टू शो यू। अब देखो इस इक्वेशन को तुम्हें चेक करना है, यू हैव टू चेक दिस इक्वेशन, इसका एक रूट इरेशनल आएगा और एक रूट रेशनल आएगा, यू हैव टू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन, रेशनल और इरेशनल दोनों रूट तुम्हें कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है विद द स्लाइड नंबर, इसका एक रूट इरेशनल आएगा और एक रूट रेशनल आएगा, ठीक है। सो इफ द रूट ऑफ द इक्वेशन आर रियल के बिलोंग्स टू इंटरवल, तो अगर लाइक इसके सॉल्यूशन रियल होने, तो सॉल्यूशन रियल होने के लिए ये जीरो हो सकते हैं, जीरो पे रियल सॉल्यूशन आते हैं, ग्रेटर देन जीरो पे भी रियल सॉल्यूशन आते हैं, इरेशनल नंबर्स आर रियल नंबर्स है ना, इमेजिनरी या कॉम्प्लेक्स का बात है जब ये लेस देन जीरो होता है, तो अगर ये ग्रेटर देन जीरो होगा तो एवरीथिंग इज फाइन, विल गेट द लाइक रियल सॉल्यूशन, सो डी का वैल्यू लाइक बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, दैट इज दिस वन ग्रेटर देन जीरो, तो के स्क्वायर 481, That is K, तो इसका सॉल्यूशन जो आ जाएगा तुम्हारा K माइनस ये कितना है 9 टू 18 का स्क्वायर है ना, ये 18 का स्क्वायर 18 और 18 ग्रेटर देन जीरो, सो K इज माइनस 18, K का तुम्हारा ये रेंज आ जाएगा, ये इंटरवल आ जाएगा, तो सॉल्यूशन विल बी माइनस 18, इसको ऐसे लिखेंगे, वी विल सी लाइक जब हम पॉलिनोमियल इनक्वालिटी पढ़ेंगे आई विल एक्सप्लेन यू कि ये सब कैसे निकालते हैं, बट अभी के लिए तुम जस्ट इतना समझो ये रेंज आ जाएगी, जिसको पता है दे आई होप दे विल गेट इट, जिसको नहीं पता डोंट वरी यू लर्न, फाइंड द वैल्यू ऑफ के आर वैल्यूज ऑफ के सो दैट द इक्वेशन विल हैव इक्वल रूट्स, इक्वल रूट्स, तो ये सॉल्व करके मुझे बताना कमेंट सेक्शन में विद द स्लाइड नंबर, लेट मी नो योर आंसर इन द कमेंट सेक्शन। इट्स वन रूट क्वाड्रेटिक इक्वेशन विद ऑल रेशनल कोफिशिएंट, देन फाइंड द अदर रूट, सिंपल। अब देखो बोल रहा है ऑल रेशनल है, ऑल रेशनल कोफिशिएंट्स हैं, तो अगर एक पेयर ये है तो इसका दूसरा रूट कॉन्जुगेट पेयर होगा, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक इसका दूसरा रूट कॉन्जुगेट पेयर होगा, बिकॉज सारे कोफिशिएंट जो है रेशनल है, अगर इरेशनल बोल देता देन वी कैन नॉट से, देन वी कैन नॉट से एनीथिंग अबाउट द सेकेंड रूट, ओके। Find the solution of the given equation. तो ये kind of question है, इसको solve करने के लिए क्या करना होगा, x plus 1 upon x को capital X या फिर y assume कर लो, y assume कर लो, तो this is y square minus 8y plus 12 आ जाएगा equals to 0. Again इसको try to figure out, इसको solve करते पहले 6 into 2 में break करते हैं ना, 6 into 2. तो देखो अभी तुम starting में तुम ऐसे factorize करके पूरा एक एक step पे करोगे, but once you learn, once you do in a practice, you will be directly able to write this thing. तुम directly इस चीज को लिख पाओगे, जैसे मैंने direct लिख दिया, you will be also able to write it direct once you do the practice. तुम्हें बीच के step skip हो जाएंगे। मैंने देखा 6 12 में break हो रहा है, 6 minus 2 ये multiply हो तो ये plus आ रहा है ना, और इनका sum ये आ रहा है, minus 8 आ रहा है, तो इनका sum देखो minus 8 आएगा, तो ऐसे इसको figure out करते हैं। तो यहाँ पर basically इसके value 2 आ गए, y के value 6 और 2, तो y तुम्हारा क्या x plus 1 by ये तो वन आ, ये टू आ गया, तो टू के लिए तो सिंपल है, एक्स का वैल्यू कितना वन हो जाएगा, एक्स का वैल्यू वन, एक ही सॉल्यूशन, एक्स के वैल्यू वन पे ही होगा है ना,
तो ये तो सिंपल है, इसको एक्स का वैल्यू वन, तो एक सॉल्यूशन आ गया एक्स का वैल्यू वन, एक्स का वैल्यू वन पे देखो सेटिस्फाई करेगा फोर, दैट इज सेटिस्फाई है ना, एक्स का वैल्यू वन, अगर मैं ये फोर आएगा फोर सिक्सटीन सिक्सटीन, हाँ सेटिस्फाई। अब दूसरे सॉल्यूशन के लिए करते हैं वाई इक्वल टू सिक्स, वाई इक्वल टू सिक्स, लेट मी रिमूव ऑल दिस थिंग, वाई इक्वल टू सिक्स, टू के लिए वन आ गया, एक ही सॉल्यूशन आ रहा है, ये मैंने कैसे निकाल लिया, क्योंकि एक ही सॉल्यूशन पॉसिबल है, या फिर अगर तुम उसको प्रॉपर सॉल्व करोगे तो ऐसे सॉल्व करोगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन टू एक्स है ना, एलसीएम लेके ऐसे, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन माइनस टू एक्स, तो दिस इज एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर इक्वल टू जीरो ना, एक्स की वैल्यू बना गई। दूसरा सॉल्यूशन एक्स प्लस वन बाई एक्स इक्वल टू सिक्स, तो दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस वन सिक्स एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स प्लस वन, तो इसमें तो श्रीधराचार्य फॉर्मूला ही लगाना पड़ेगा, प्लस माइनस बी स्क्वायर दैट इज थर्टी सिक्स, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी थर्टी सिक्स माइनस फोर ए सी दैट इज थर्टी टू अपॉन टू ए, सो दिस इज द सॉल्यूशन, अदर टू आर लाइक इसमें से तुम्हारा फोर बाहर आ जाएगा, थ्री प्लस माइनस फोर, तो रूट एट बचेगा अंदर, रूट एट, तो सॉल्यूशंस आर एक्स इक्वल टू वन एंड थ्री प्लस टू रूट टू, थ्री माइनस टू रूट, दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन, और वन भी, वन के भी दो सॉल्यूशन है, दो बार बना रहा है बट वो काउंट एक ही होगा। अच्छा इसके सॉल्यूशन फोर क्यों आ रहे हैं, मतलब वन को अगर एक बार काउंट करो तो तीन आ रहे हैं, अदरवाइज फोर आ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, इसके रूट इतने क्यों आ रहे हैं, ये दो रूट इक्वल, क्योंकि अगर ये इक्वेशन देखो क्वाड्रेटिक नहीं है, ये इक्वेशन क्वाड्रपल में, इक्वेशन पावर फोर में है ना, इसको ऐसे लिखोगे ना, अगर इसका एलसीएम लोगे और फिर इसकी पावर लगाओगे तो एक्चुअल में जो ये है ये पावर फोर में, डेट्स वाई इसके फोर रूट्स आ रहे हैं, जिसमें दो रूट इक्वल है और दो रूट डिफरेंट है। इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ गिवन इक्वेशन, इसको सॉल्व करने के लिए देखो क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड है ना, स्क्वायर कर दे दोनों साइड। इससे मैं तुम्हें एक चीज बताना चाहता हूँ, जो आई थिंक स्पेशल इक्वेशन भी मैंने तुम्हें बताया था, बट अगेन आई विल रिपीट इट हियर, थ्री एक्स माइनस एट इक्वल्स टू फोर प्लस एक्स स्क्वायर, ये एरर प्रोन एरिया है, दिस इज द क्वेश्चन वेयर यू विल कमिट मिस्टेक्स, ठीक है, माइनस फोर एक्स, सो दिस इज लाइक एक्स स्क्वायर माइनस सेवन एक्स और प्लस ट्वेल्व इक्वल्स टू जीरो, तो इसमें जो सॉल्यूशन आएगा माइनस थ्री और माइनस फोर, तो ऐसे क्या सॉल्यूशन आ रहा है, एक्स इक्वल टू फोर माइनस थ्री, ऑप्शन में ये होगा और तुम मार करके आगे बढ़ जाओगे, ठीक है, तुम मार करके आगे बढ़ जाओगे, बट दिस इज नॉट सॉल्यूशन, इक्वेशन ये था, हमने सॉल्व इसके लिए किया है, दिस इज योर मदर इक्वेशन, दिस इज योर ओरिजिनल इक्वेशन, अगेन रिकॉल करो स्पेशल इक्वेशन मैंने तुम्हें बताया था, अगर ये वाले सॉल्यूशन याद हो इसमें जो जीरो सॉल्यूशन आ रहा था है ना, डेट विल बी नॉट सॉल्यूशन बिकॉज इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा था। अगर इसका इक्वेशन लिखोगे तो ये लिखते थे, इसको तो देखो जीरो सेटिस्फाई कर रहा है, इसको मैंने इसमें रिड्यूस किया, इसको जीरो सॉल्यूशन सेटिस्फाई कर रहा है, एक्स कॉमा जीरो वाई कॉमा वाई जीरो, बट इस इक्वेशन को नहीं कर रहा, नॉट डिफाइंड, सेम गोज फॉर हेयर, सेम गोज फॉर हेयर, सो यू हैव टू बी केयरफुल व्हेन यू आर सॉल्विंग दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, जहां पर तुम इक्वेशन को दूसरी इक्वेशन में रिड्यूस कर रहे हो या फिर दूसरी इक्वेशन में शिफ्ट कर रहे हो, रिड्यूस कर रहे हो, मॉडिफाई कर रहे हो, व्हाटएवर यू आर डूइंग, देन यू हैव टू मेक श्योर सॉल्यूशन को ओरिजिनल इक्वेशन से चेक करो। अगर ओरिजिनल इक्वेशन पे फोर की वैल्यू यहाँ पर पुट करो तो डेट इज फोर आ रहे, फोर अगर मैं पुट करूँ ट्वेल्व माइनस एट फोर आ रहे, टू माइनस फोर ये माइनस टू आ रहा है, और ये तुम्हारा क्या, ये टू, टू एंड माइनस टू आर नॉट इक्वल, थ्री पुट करो, थ्री पुट करो, अगेन ये रूट वन आ रहा है और ये माइनस वन आ रहा है। अब अगेन कोई कुछ लोग ये भी सोच सकते हैं कि यार अगर रूट के अंदर है बाहर निकालोगे प्लस माइनस टू आएगा, नहीं दिस इज नॉट राइट, अगर रूट फोर, इसको मैं पहले ये समझ लो फिर मैं इस वाले पॉइंट को एक्सप्लेन करता हूँ, रूट प्लस फोर ये क्या है, ठीक है, तो हमने जो सॉल्यूशन निकाला इसको रिड्यूस करके, हमने दोनों साइड स्क्वायर करके जो सॉल्यूशन निकाला है दैट इज एक्स इक्वल टू फोर इक्वल टू थ्री। अब एक बात समझ लो, अगर तुम्हारा रूट फोर लिखा हुआ है
तो इसका मतलब है ओनली टू, ओनली टू, इसका मतलब प्लस माइनस टू नहीं होता है। अगर माइनस रूट फोर लिखा है देन इसका मतलब माइनस टू है। इज दिस थिंग इज क्लियर? अगर साइन इसके आगे नहीं दिया हुआ है यू विल नॉट अज्यूम साइन योर ऑन योर ओन, तो ये वैलिड नहीं होता है। अगर रूट फोर दिया है तो इसका वैल्यू सिर्फ टू है। अगर एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू फोर दिया हुआ है देन इसका वैल्यू तुम्हारा प्लस माइनस टू है। आई होप ये डिफरेंस समझ में आ गया होगा। फिर से इस चीज को बता रहा हूँ, ये अगेन छोटी छोटी पॉइंट्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, यही मिस्टेक एग्जाम में होते हैं और हमारे अननेसेसरी मार्क्स कटते हैं। देखो अगर एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू फोर लिखा है तो एक्स का वैल्यू है प्लस माइनस फोर, प्लस माइनस टू, प्लस माइनस टू। एक्स ऐसे आएगा, इस पर रूट आएगा ऐसे, और अगर रूट फोर सिंपली लिखा हुआ है तो इसका मतलब है ओनली टू, नॉट माइनस टू। और अगर ये माइनस फोर के साथ लिखा हुआ है तो इसका मतलब है ओनली माइनस टू, नॉट प्लस टू। आई होप दिस थिंग इज क्लियर। तो सेम चीज यहां पर देखो हो रही है, सेम चीज यहां पर हो रही है। जब इसको ओरिजिनल इक्वेशन में चेक करोगे, तुमने सॉल्व रिड्यूस इक्वेशन के लिए किया है, बट व्हेन यू वेरीफाइड ऑन ओरिजिनल इक्वेशन देयर इज नो सॉल्यूशन फॉर दिस इक्वेशन। फोर पुट करोगे तो इधर आएगा फोर और इधर आएगा माइनस टू, एंड दिस इज नॉट इक्वल, ये इक्वल नहीं है। सिमिलरली यहां पर आएगा, अगर थ्री पुट करोगे यहां पर वन आएगा और यहां पर माइनस वन आएगा, दिस इज नॉट इक्वल। I hope this thing is clear. You will not commit this mistake अगर similar question come in the examination. Okay. So last question. Divide 25 into two parts such that sum of their reciprocal is x is 1 by 6. So let's say x plus y equals to 25 and 1 upon x plus 1 upon y equals to reciprocal का sum 1 by 6 दिया हुआ है. Now xy, just मैंने LCM ले लिया और एक्स वाई की वैल्यू 25 है, एक्स प्लस वाई की वैल्यू, तो एक्स वाई इक्वल टू 150 आ गया। एक्स प्लस वाई इक्वल्स टू 25, एक्स वाई इक्वल्स टू 150। अब अगर चाहो तो लाइक इंटीजर वैल्यूज हैं, देखे ना, ऐसा तो बोला नहीं है, बट अगर तुम उसको देखो, ब्रेक करो, 10 इंटू 50, 10-15 सोल्यूशन आ जाएगा। एक तो ये तरीका, 10-15 आ जाएगा। अब सपोज ऐसा होता कि तुम नंबर ब्रेक नहीं कर पा रहे, सपोज दिस टाइप क्वेश्चन कम, यहां पर तो ब्रेक हो गया 10-15 आसानी से दिख रहा है, बट अगर ऐसा नहीं हो पाता है, अगर ऐसा नहीं हो पाता है, यू हैव दिस इक्वेशन, दिस इक्वेशन यहां पर आसानी से 10-15 में ब्रेक हो जा रहा है, बट अगर ये नहीं होता देन व्हाट यू विल डू, यू विल फाइंड एक्स माइनस वाई। एक्स माइनस वाई कैसे निकालते हैं, अभी मैंने बताया था, एक्स प्लस वाई स्क्वायर माइनस फोर एक्स वाई। एक्स प्लस वाई पता है, एक्स वाई पता है, वैल्यू पुट करो एक्स माइनस वाई आ जाएगा। अब तुम्हें एक्स माइनस वाई पता है और एक्स प्लस वाई पता है और वाई की वैल्यू आ जाएगी, कैलकुलेट कर लो भाई। सो दिस वॉज ऑल अबाउट पार्ट वन, आई होप यू गाइज लाइक द सेशन, सो मेक श्योर यू लाइक दिस सेशन, शेयर विद योर फ्रेंड्स दैट आर प्रिपेयरिंग फॉर कैच 2023, एंड ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल एज वेल एज ग्रुप, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सब्सक्राइब टू दिस चैनल, आई विल बी शेयरिंग मोर वीडियोज, लाइक तुम्हारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा क्वांट का, सो मेक श्योर सब्सक्राइब, एंड ऑल्सो यू कैन ज्वाइन अवर फेसबुक ग्रुप। सो दैट्स इट फॉर टुडे, लेट्स सी यू इन द नेक्स्ट सेशन।